नमस्कार। आज अपनी एक छोटी सी कविता लेकर मैं उपस्थित हूँ। तो पेश है आपके सम्मुख मेरी कविता। धूप में झुलसी, धूप में झुलसी, पसीने से लथपथ काया। धूप में झुलसी, पसीने से लथपथ काया। ठिठक गई एकाएक, ठिठक गई एकाएक, देखकर प्रकृति की अद्भुत माया। ठिठक गई एकाएक, देखकर प्रकृति की अद्भुत माया। बादलों से पोंछ लूं तन को, बादलों से पोंछ लूं तन को, पुष्प सुगंध से भर लूं मन को। बादलों से पोंछ लूं तन को, पुष्प सुगंध से भर लूं मन को। प्रकृति के इस अनुपम उपहार को, प्रकृति के इस अनुपम उपहार को कर दूं मैं कैसे जाया, कर दूं मैं कैसे जाया। नित हर पल इन्हें जीकर, नित हर पल इन्हें जीकर, एक नया विश्वास हरदम मैंने पाया, हरदम मैंने पाया। शुक्रिया, नमस्कार।